क्या आपने कभी नोटिस किया है, बिना अलार्म के सोने पर भी आपकी आंख ठीक समय पर खुल जाती है। बिना अलार्म के सोने पर भी ये कोई इत्तेफाक नहीं और ना ही किस्मत। ये है आपके दिमाग की हिडन पावर। जब आप सोने से पहले किसी समय पर उठने का सोचते हैं तो आपका दिमाग उस समय को याद कर लेता है। नींद में भी दिमाग समय को ट्रैक करता रहता है और सही पल पर आपके शरीर को जगा देता है। इसलिए कई बार अलार्म बजने से पहले ही आपकी नींद खुल जाती है। मतलब साफ है, आपका दिमाग ही असली अलार्म है। ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स के लिए